हेलो मेरे प्यारे दोस्तों, आज हम आपके लिए लाए हैं ई नाम वालों के लिए सबसे बेहतरीन आई लव यू शायरी। अगर शायरी का एक लाइन भी पसंद है दोस्तों तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। तो चलिए दोस्तों, हम शायरी को स्टार्ट करते हैं। दिल का दर्द एक राज बनकर रह गया, दिल का दर्द एक राज बनकर रह गया, मेरे भरोसा मजाक बनकर रह गया। दिल के सौदागर से दिलांगी कर बैठे शायद, दिल के सौदागर से दिलांगी करके बैठे शायद, इसलिए मेरा प्यार एक अल्फाज बनकर रह गया, इसलिए मेरा प्यार एक अल्फाज बनकर रह गया।